बाजार से मिलने वाली महंगी ड्रम स्टिक्स को भूल जाएं, क्योंकि आज हम घर पर ही बना रहे हैं क्रिस्पी, जूसी और सुपर टेस्टी ड्रम स्टिक्स। यकीन माने, एक खाएंगे तो हाथ रुकेगा ही नहीं। छोटे हों या बड़े, सबकी फेवरेट हैं और ऐसी रेसिपी है जिसे खाकर आपको लगेगा कि आप किसी 5 स्टार होटल से खा रहे हैं। बहुत आसान और ज़बरदस्त तरीका मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की पकाइए में आपको हर बार खुशामदीद है, जहां जायका मिलता है बहुत आसानी से। ये सुपर टेस्टी ड्रम स्टिक्स बनाने के लिए हम यहाँ लेग पीसीस का इस्तेमाल करेंगे। तो 8 लेग पीस मैंने लिए हैं और इसमें सिर्फ चिकन के लेग पीस ही इस्तेमाल होंगे, दूसरा चिकन नहीं यूज़ करेंगे। इनको हमने अच्छी तरह से धो लेना है और फिर इनको छुरी की मदद से डीप कट्स लगा लेने हैं। वो इसलिए कि जब हम मैरिनेशन करें तो इसमें मसाला अच्छी तरह से रच जाए। अब इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून इसमें जाएगी पिसी हुई काली मिर्च और 1 टीस्पून इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। और ये देखें, एक लीमू जिसके मैंने बीज जो हैं वो निकाल लिए हैं और ये इसके ऊपर हम निचोड़ देंगे। और हाफ टी स्पून से थोड़ी सी कम ये सुर्ख मिर्च भी हम इसमें शामिल कर देंगे। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसको मैरिनेट होने के लिए रखेंगे उतनी देर ही कि बस हम सिर्फ आलू बॉईल करने के लिए चूल्हे पे रखेंगे और उसके बाद हम इसको फ्राई करने लग जाएंगे। अब ये देखें, आलू जो हैं ये 3 पाव मैंने छील के काट के अच्छी तरह से धो लिए हैं। इनको हम बॉयल होने के लिए रखेंगे और 7 से 8 मिनट में ये बॉयल हो जाएंगे। और 8 ड्रम स्टिक्स के लिए तकरीबन ये 3 पाव आलू काफ़ी रहेंगे। और अगर आप 6 ड्रम स्टिक्स बनाना चाहें तो आप आधा किलो आलू बॉईल कर लीजिएगा। अच्छा जी, अब जो हमने चिकन मैरिनेट किया हुआ था ना, उसे हम फ्राई करेंगे और 4 से 5 टेबल स्पून आपने इसमें ऑयल डाल लेना है और इसमें ये चिकन के सारे पीसेस डाल देंगे और तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए इसको फ्राई करेंगे। यानी 3 मिनट एक साइड से फ्राई कर लें और 3 मिनट ही दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। फिर मैं इसमें पानी डाल दूंगी इनको गलाने के लिए। और अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो आप क्या करेंगे, पानी लें, उसमें ये चिकन के पीसेस डालें और जितना भी मैंने मिर्च मसाला या लहसुन वगैरह इसको मैरिनेट करने के लिए लगाया हुआ था वो पानी में डाल के इसको बस आप बॉईल कर लें। और ये भी तरीका ठीक है। और देखें, आलू भी एक साइड पे बॉईल हो रहे हैं और ये भी तकरीबन चिकन हमारा दोनों साइड से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें तकरीबन 1 गिलास पानी डाल देंगे और इसको कवर कर देंगे ताकि ये चिकन जो है अच्छी तरह से गल जाए और जब हम इसको हड्डी से अलग करें ना तो आसानी से अलग हो जाए और 15 मिनट में ये बहुत अच्छी तरह से गल जाएगा। अब दूसरी साइड पे देखें, आलू बॉयल हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इस तरह के इन्हें बॉयल होना चाहिए। बहुत ज़्यादा इनको बॉयल करना है, कच्चे नहीं रहने चाहिए। इनको हम स्ट्रेनर से किसी बाउल में निकाल लेंगे और गरम गरम को ही हम मैश कर लेंगे। ठंडे हो जाए ना तो फिर अच्छी तरह से मैश नहीं हो पाते। देखें, आलू हमने इस तरह से बहुत अच्छी तरह से इनको मैश कर लिया हुआ है और ये चिकन भी हमारा तकरीबन गल चुका है। आप देख सकते हैं, ये देखें हड्डी से बहुत आसानी से अलग हो रहा है। इसको हम एक बाउल में निकाल लेंगे। और ये चिकन ना फ्रेश था, इसलिए शायद 1 गिलास पानी में ये अच्छी तरह से गल चुका है। अगर आपने फ्रीज किया हुआ चिकन लिया या 1 गिलास में आपका चिकन नहीं गला तो आप पानी ज्यादा भी डाल सकते हैं। और अब थोड़ी देर ठंडा करने के बाद जो हड्डी है उससे हम गोश्त को अलग कर देंगे। आप चाहें तो फोक से कर लें, छुरी से कर लें या हाथों से, जैसे आपको इजी लगे। गोश्त को अलग करने के बाद इस हड्डी को हम अच्छी तरह से साफ कर लेंगे। ये इसके ऊपर एक्स्ट्रा से ये चर्बी सी है, इसको हम उतार देंगे। ये देखें, इस तरह से इसको नीट कर लें और इसको आपने फेंकना नहीं, ये बाद में काम आएगी, मैं आपको बताती हूँ। ये देखें, गोश्त भी अलग कर लिया है और जो हड्डियाँ हैं वो भी हमने नीट कर ली हैं। अब इस गोश्त को हम कटिंग बोर्ड पे डालेंगे और इसके छोटे छोटे पीसीस कर लेंगे। छुरी से आप इसके छोटे पीस कर लें या फिर हाथों से इसको श्रेड कर लें, लेकिन मोटे मोटे जंक्स रहने चाहिए, बहुत बारीक आपने इसको नहीं करना। चलें जी, अब क्या करना है कि ये जो इसके पीसीज हैं चिकन के, इनको हमने मैश किए हुए आलू में डालना है। और अब कुछ मसाले डालेंगे। 1 टीस्पून पिसा हुआ अदरक लहसुन है और 1 टीस्पून इसमें नमक है। हाफ टी स्पून पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे। हाफ टी स्पून इसमें पिसी हुई सुरख मिर्च डालेंगे। 1/4 टीस्पून इसमें हल्दी जाएगी और ये तकरीबन 4 टेबल स्पून मोज़रेला चीज़ है। इसमें चीज़ी सा फ्लेवर लाएगी, इसको बहुत ही मज़े का बनाएगी।
ये हम इसमें डाल के अच्छी तरह से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और जैसे वो आलू के पराठे में डालने के लिए हम मिक्सचर बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह का ये मिक्सचर तैयार हो जाएगा। चलें जी, मिक्सचर हमारा तैयार हो चुका है। ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल इस तरह का होना चाहिए। और ये जो हड्डियां हैं इनको अब हम यूज़ करेंगे। हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगा लें और एक रोटी का जितना हम पेड़ा लेते हैं उतना ही ये मिक्सचर हाथों में लें और ये हड्डी इस तरह से इसके अंदर रख के दोनों साइडों से अच्छी तरह से इसकी शेप बना लें। जैसे ड्रमस्टिक की शेप होती है वैसे ही इसको बना लें। बहुत आसान है, ये बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। आप ट्राई करेंगे इंशाल्लाह आप परफेक्ट बनाएंगे। ये देखें, इस तरह से हमने ड्रम स्टिक्स तैयार कर लेनी है और ये सारी ही ड्रम स्टिक्स मैंने तैयार कर ली हैं। चलें जी, अब हम इसकी कोटिंग करेंगे। तो कोटिंग करने के लिए 3 अंडे चाहिए, उनको अच्छी तरह से बीट कर लेंगे और थोड़ा सा मैदा चाहिए और थोड़े से ब्रेड क्रम्स। अगर ब्रेड क्रम्स आपके पास नहीं है तो आप ब्रेड लाएं और उसको ब्लेंडर में डाल के अच्छी तरह से पीस लें, थोड़ा धूप में खुश्क कर लें। ब्रेड क्रम्स तैयार हैं, ये बाजार के हैं तो मैंने आपको घर के भी तैयार करना सिखा दिए हैं। ठीक है, अब क्या करेंगे, एक ड्रम स्टिक उठाएंगे, मैदे में पहले कोट करेंगे उसको और फिर उसको अंडे में डिप करेंगे। अगर सारी तरफ से नहीं लग रहा तो चम्मच से हेल्प ले लें और इसके बाद हम इसको ब्रेड क्रम्स में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। तो ये देखिए, हमारा एक मज़ेदार सा ड्रम स्टिक रेडी हो चुका है फ्राई करने के लिए। और एक ट्रिक है कि अगर बाउल में ये सही तरह से अंडे में डिप नहीं हो रहा तो आप गिलास में अंडा डालें और अच्छी तरह से इसको डिप कर लें, आसानी से डिप हो जाएगा। तो सारी ड्रम स्टिक्स तैयार हैं, आप इन्हें फ्रीज भी कर सकते हैं तकरीबन 1 से 1.5 माह के लिए। जब मेहमान आए फौरन इन्हें निकाल लें और फ्राई कर लें। चलें जी, अब हम इनको 5 से 10 मिनट के लिए फ्रिज में रखेंगे ताकि अपनी शेप को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग कर लें, फिर हम इनको फ्राई करेंगे। और ये देखें, जब हम इनको फ्राई करेंगे ना तो आपने ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना, बिल्कुल नॉर्मल सा रखना है। मीडियम फ्लेम पे हम इनको फ्राई करेंगे, बस प्यारा सा गोल्डन सा कलर ही लाना है। बहुत ज़्यादा पकाना इनको नहीं पड़ेगा क्योंकि आपने देखा कि हम लोगों ने पहले ही इसके जो अंदर डालने वाली चीज़ें हैं वो बॉयल करके डाली हैं, तो ये ज़्यादा टाइम नहीं लेंगी। जब एक साइड से इनका कलर गोल्डन हो जाए साइड चेंज करें और दोनों साइडों से प्यारा सा गोल्डन कलर ला के इनको हम एक स्ट्रेनर में निकाल लेंगे और बाकी जो ड्रमस्टिक्स हैं वो भी हम फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए, माशाल्लाह से मज़ेदार सी हमारी ड्रमस्टिक्स तैयार हैं। बहुत ही ये मज़े की बनती हैं, बच्चों बड़ों को सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगी। आप इनको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और इनके अंदर जो हमने थोड़ी सी चीज़ डाली है ना, उससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप इसमें एक्स्ट्रा चीज़ डालना चाहें तो हर ड्रमस्टिक को शेप देते हुए थोड़ी सी उसमें हर पीस में एक्स्ट्रा चीज़ रख लीजिएगा, तो उससे आपको और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। और अब अगर आपको लगता है कि वीडियो ने आपको कुछ सिखाया है, अच्छी लगी हो, तो लाइक करें, शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में। और मेरे चैनल आज की ये पे न्यू आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं किसी और नई आसान मज़ेदार रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।